दोस्तों, जिसको भी पनीर की सब्जी खाना हो आ जाओ। दोस्तों, आज मुनमुन पनीर की टेस्टी सब्जी बनाने के लिए पनीर को अच्छे से काटने लगता है। उसके बाद मुनमुन कढ़ाई में तेल डालने के बाद पनीर को अच्छी तरह से भूनने लगता है। उसके बाद उसमें मुनमुन मसाला ऐड करता है और उसको ढक देता है। उसके बाद मुनमुन पनीर खाने लगता है, लेकिन अभी तक में किसी ने लायक नहीं किया। उसके बाद मुनमुन पनीर खाने लगता है, लेकिन अभी तक में किसी ने लायक नहीं किया।